is Muskan and I welcome you all to my YouTube channel. First of all, I wish you all a very happy new year. May this new year bring you good health and prosperity. So before moving further in the video, I have very important thing to share with you all, that we are starting a online 15 days detox yoga program. It is absolutely free program in collaboration with Sevadham Wellness Center located in Delhi. So Sevadham Wellness Center, it is literally a very calming place to visit. They have a very calming environment, very friendly staff and very experienced doctor to treat you as a whole. So if any one of you is interested to visit that place, I will link the address in the description below. So I am very thankful to them in collaborating with me for this program, 15 days program. ये program basically focus करता है आपकी ओवरऑल हेल्थ पे और आपकी बॉडी से टॉक्सिक और जितना भी अनवांटेड है उसको रिलीज करने में थ्रू वेरियस योगिक आसनास एंड वेरियस योगिक क्रियास. सो दिस वाज ऑल अबाउट द प्रोग्राम एंड प्रोग्राम की भी सारी डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक कर दूंगी. नेक्स्टली अब हम लोग बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर. सो टुडे मोर देन 60% ऑफ पीपल सफर फ्रॉम गेटिंग अ गुड क्वालिटी ऑफ स्लीप, because of which they suffer from various health issues like lack of sleep, lack of concentration, depression, anxiety, because of which their overall productivity of life and overall quality of life reduces. और जब ये चीज़ ज़्यादा हो जाती है, यानी ज़्यादा टाइम तक लोगों को एक अच्छी स्लीप नहीं आती है, they also get various serious health issues like diabetes, obesity, heart problem and various other diseases as well. तो जब लोगों को रात को नींद नहीं आती है, they start to take pills for sleeping, certain medication for sleeping. So क्या होता है कि ये मेडिकेशन बहुत ज़्यादा सीवियर इफेक्ट डालती है हमारी ब्रेन के ऊपर. दे आर वेरी कि लॉन्ग टर्म के लिए उनको यूज़ करना इट लिटरली नॉट गुड फॉर वंस हेल्थ. तो पिल्स के ऊपर रिलाई करना अच्छी नींद के लिए आई डोंट थिंक दैट इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन टू डू सो. So today I will tell you very effective method to treat insomnia, headache, frequent headache जो लोगों को हो जाता है, fever. So एक तो सबसे अच्छी बात है कि इस ट्रीटमेंट का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लॉन्ग टर्म में आप यूज़ कर सकते हैं. इससे आपका इंसोमनिया आपकी यानी क्वालिटी ऑफ स्लीप तो इम्प्रूव होगी ही होगी, साथ ही साथ आपको एडिशनल बेनिफिट्स भी इस ट्रीटमेंट के मिलेंगे. सो व्हाट इज दैट ट्रीटमेंट? लेट अस सी. This method is quite simple to do. What you have to do is take a tub of hot water. Hot water भी अभी मेजर नहीं कर पाएंगे, तो उतना लेना है जितना आपकी बॉडी बेयर कर पाए. तो सोने से पहले you have to dip your feet in that hot water for at least 10 to 15 minutes and it is guaranteed that you will get a very good sleep after doing that. It will reduce your headache. बिल्कुल एकदम बोलते हैं ना, इंस्टेंटली इट विल रिड्यूस योर हेडेक. और अभी इसके एडिशनल बेनिफिट्स क्या क्या हैं? इट हेल्प टू रिलीज बॉडी एक, मसल्स क्रैम्प और साथ ही हेल्प करती है इंक्रीज करने में हमारी इम्यूनिटी को भी. सो इट इज़ अ रियली वेरी गुड ट्रीटमेंट टू डू. इट इज़ नोन एज हॉट फुट बाथ. सो बेसिकली इसको नेचुरोपैथी आयुर्वेदिक सेंटर्स में कराते ही हैं, बट अभी हम लोग इसको घर में करना है. तो सिंपली बिना थर्मामीटर के आपको सिर्फ टब के अंदर गर्म पानी लेना है. उतना गर्म लीजिए जितना आपके फीट बेयर कर पाएँ. उसके अंदर सोने से पहले आप अपने पैरों को डाल के बैठ जाइए थोड़ी देर के लिए. यू विल सी 100% रिजल्ट्स आफ्टर डूइंग दिस ट्रीटमेंट. तो अगर आप में से कोई भी सफ़र करता है फ्रॉम गुड क्वालिटी ऑफ स्लीप, जिसको नहीं अच्छे से नींद आ पाती है या जल्दी सर में दर्द होता है, तो प्लीज़ पिल्स वगैरह को छोड़ के इस ट्रीटमेंट को भी करने की कोशिश कीजिए, इसको भी करने की कोशिश कीजिए. इट इज़ लिटरली वेरी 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 इफेक्टिव मेथड. तो अगर कोई भी इसको यूज़ करेगा, ट्राई करेगा, प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ इन द कमेंट डाउन बिलो. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना. प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना. आई रियली नीड योर सपोर्ट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.